दोस्तों आज हम बातचीत करेंगे पानी की मोटर आवाज़ क्यों करने लगती है। जब हम नया लाते हैं तब आवाज़ नहीं होता है, जैसे महीना 2 महीना 4 महीना 6 महीने ऐसे होते हैं, उसमें थोड़ा थोड़ा आवाज़ आना स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसा उसमें क्यों होता है दोस्तों? कई बार क्या होता है कि जो पानी की जो मोटर होती है उसमें एक वाटर शील लगाया जाता है जो पानी को रोक सके, बेरिंग के तरफ ना आने दे। तो उसमें कई बार थोड़ा-थोड़ा पानी लीकेज हो जाता है, तो वो बेरिंग के अंदर चला जाता है। अंदर जाने के कारण उसमें थोड़ा-थोड़ा जंग पैदा हो जाता है। जंग पैदा हो जाएगा तो उसमें हल्का-हल्का आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस कारण उसका जो बेरिंग है वो खराब हो जाता है। यानी कि अगर पानी बेरिंग के अंदर चला जाता है तो बेरिंग है वो खराब हो जाता है। तो इस कारण उसकी आवाज़ है धीरे-धीरे बढ़ जाती है। और वाटर सील कटने के कारण ही पानी है वो टिपकता है। तो कई बार देखा होगा आपने कि जो बेरिंग होता है वहाँ से काफ़ी सारा पानी निकलने लगता है। तो पानी अगर निकलेगा तो मोटर पानी को भी नहीं खींच पाएगी, क्योंकि उसमें वाटर सील से तो उसको एयर मिल रहा है। तो ये वाटर सील के कारण भी पानी को मोटर नहीं खींच पाती। वाटर सील कट जाए तो पानी टिपकने भी लगता है और बेरिंग के अंदर पानी जाने के कारण मोटर के अंदर आवाज़ भी आती है। एक कारण और होता है, अगर वाटर सील खराब हो जाए, जाम होने लगती है मोटर। कई बार क्या होता है कि जैसे आपने 5 या 6 दिन मोटर को नहीं चलाया तो वो बहुत टाइट हो जाएगी, जाम हो जाएगी और उसे आप हाथ से घुमाओगे तो मोटर है वो चल पड़ेगी। ऐसे में भी मोटर है वो ऑयल सील भी जाम हो जाती है। इस कारण भी मोटर है वो नहीं घूमती है और बेरिंग जाम होने के कारण भी मोटर नहीं घूम पाती है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और दोस्तों इस चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।